इतने टेस्ट मैच में रन बने हैं तो खेलने से पहले क्यों हार गए? अब कौन जिताएगा हमें ये मैच? हम जिताती तुमको ये मैच। लैपटॉप खोलने की हम जाती है। एक ही से एक साथ जा रहे हैं खेलने। और ये देखिए शेख साहब का अंदाज। क्रिकेट के दलाल भाई, ये भैया किधर होती है? पता नहीं शेख